All right, we're back with breaking updates coming in. Sources saying there's a consensus on Rahul Gandhi from Amethi. The announcement is likely after the Wayanad poll. That's what the sources are suggesting, that Amethi as well as Raebareli is going to stay within the Gandhi family. The Congress party seems to have reached a consensus on Rahul Gandhi contesting elections from Amethi. As per sources, Rahul Gandhi may contest elections from Amethi, but the announcement will be made after the voting in Wayanad. We're told the Congress party is making a concrete strategy for its stronghold, Raebareli, as well as the seat of Amethi. Currently, it is thought that the candidature from two places may have an impact on the Wayanad elections, and that's the reason why the Congress party has not made an announcement yet. Sources claim that both Amethi and Raebareli seats will remain with the Gandhi family, and the Congress party will open its cards on both the seats after 26th of April. Elections in Amethi and Raebareli are to be held in the fifth phase on the 20th of May. The date of filing the nomination for both seats is somewhere between 27th of April and the 3rd of May. So the announcement for the Amethi seat from the Congress party will come in slightly late. But sources saying that there is a consensus that Rahul Gandhi should contest from Amethi yet again. Remember, in 2019, Rahul Gandhi had lost from the seat. This time around, the Congress party had made several announcements of the candidates, but there is still some suspense on Amethi and Raebareli because there's not been any decision yet. Sources now indicating that the Congress party seems to have finalized Rahul Gandhi's name. He will be contesting from the Amethi seat, but the party is going to wait until the Wayanad elections to announce the name of Rahul Gandhi from the seat. This comes amid the speculations on who it could be. My colleague Vinod Mishra is joining us over the phone line with the details. Vinod, while there were a lot of speculations and suspense over the two seats, now details coming in that the Congress party seems to have finalized Rahul Gandhi's name. What is the strategy behind it? देखिए दो रणनीति कांग्रेस ने बनाई है इसके लिए. दो बड़ी वजहें हैं इस रणनीति के पीछे. पहली वजह यह है कि राहुल गांधी वायनाड से चुनाव लड़ रहे हैं और कहा जा रहा है कि अगर उस इलेक्शन से पहले अमेठी के से उनकी कैंडिडेटचर जो है उसकी अनाउंसमेंट होता है तो फिर उसका इम्पैक्ट जो है वायनाड इलेक्शन भी पड़ सकता है. वायनाड इलेक्शन भी राहुल गांधी के लिए बहुत आसान इस बार नहीं है. इस लिहाज से पार्टी चाहती है कि जब तक वायनाड का इलेक्शन जो है वो वोटिंग वहाँ पे नहीं होती तब तक इस तरह का ऐलान नहीं किया जाए. पहली वजह तो ये हुई. दूसरी वजह ये हुई कि पार्टी के जो रणनीतिकार हैं उन्होंने पार्टी को ये बताया है, एक मैसेज दिया है कि अगर हम रायबरेली और अमेठी छोड़ देते हैं, फैमिली के लोग अगर वहाँ से कंटेस्ट नहीं करते हैं तो एक बड़ा मैसेज जाएगा और ये मैसेज इतना इम्पैक्टफुल होगा कि सिर्फ अमेठी और रायबरेली नहीं पूरे जो नॉर्थ इंडिया है उस पर इम्पैक्ट पड़ेगा कि जो कांग्रेस है अब वो सिर्फ साउथ इंडिया की पार्टी रहेगी. नॉर्थ इंडिया से अगर उसके चेहरे बड़े चेहरे नहीं आते हैं इलेक्शन में तो एक बड़ा मैसेज जाएगा और इसका इंपैक्ट पूरे नॉर्थ इंडिया के इलेक्शन पर हो सकता है. इसीलिए पार्टी चाहती है कि राहुल गांधी और प्रियंका ये दोनों ही कॉन्टेस्ट करें. दूसरी जो रिपोर्ट भेजी गई है अमेठी और रायबरेली से उसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि वहां की जनता भी तैयार है और जो पिछली बार जिस तरह की कंडीशन थी उससे बेहतर कंडीशन इस बार राहुल गांधी और प्रियंका के लिए अमेठी और रायबरेली में हो सकती है. तो ये तीन वजह है. पहली वजह है वायनाड का इलेक्शन है. दूसरा वजह पार्टी को ये लगता है कि अगर वो अमेठी और रायबरेली से नहीं आते तो उसका इम्पैक्ट पूरे नॉर्थ इंडिया के इलेक्शन पड़ेगा. और तीसरी वजह ये है कि जो रिपोर्ट्स गई हैं उसमें ये इलेक्शन दोनों जो सीट्स हैं अमेठी और रायबरेली दोनों कांग्रेस के फेवरेबल है. बताया जा रहा है कि वहाँ की जनता जो है वो चाहती है कि अमेठी से राहुल गांधी और प्रियंका गांधी रायबरेली से चुनाव मैदान में आए और शायद इसी पर विचार करने के बाद ये सहमति बन गई है कि राहुल गांधी और प्रियंका वहां से कंटेस्ट कर सकते हैं. हालांकि इसके लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा. 26 अप्रैल को वायनाड में इलेक्शन होने हैं उसके बाद ही अनाउंसमेंट जो है इन दोनों सीटों पर होगा. लेकिन हमारे पास जो सोर्सेज की जानकारी है जो कांग्रेस के टॉप लीडर्स हैं उन्होंने गांधी फैमिली को राहुल गांधी को प्रियंका गांधी को सोनिया गांधी को इस बारे में बता दिया है कि उनका इस सीट से कॉन्टेस्ट करना कितना ज्यादा जरूरी है. ओके ऑल राइट स्टे विद अस विनोद. लेट्स आल्सो ब्रिंग इन अनिला सिंह ऑफ द बीजेपी हु इज जॉइनिंग अस ओवर द फोन लाइन. अनिला सिंह जी, नाउ सोर्सेस सजेस्टिंग दैट राहुल गांधी कुड बी कंटेस्टिंग फ्रॉम अमेठी बट द कांग्रेस पार्टी इज गोइंग टू वेट अंटिल द इलेक्शंस इन वायनाड इज ओवर टू मेक दैट अनाउंसमेंट. My Ramnam to all, and it is a decision which has to be taken by the Indian National Congress Party. But one thing is clear,
राहुल गांधी जी एंड कांग्रेस पार्टी आर वेरी वेरी स्केयर्ड ऑफ भारतीय जनता पार्टी एंड स्मृति ईरानी जी. दैट इज वाई दे आर नॉट अनाउंसिंग द नेम ऑफ द कैंडिडेट फ्रॉम अमेठी और द रायबरेली. If they are not scared of Smriti Irani ji or Bharatiya Janata Party or Modi Sarkar, they should announce the name. Why they are so scared? This shows their instability. This shows their insecurity. So time will tell whether Rahul ji contest or Priyanka ji contest or anyone else contest. We know the result. Result will be in the favor of Bharatiya Janata Party. Okay. In fact, sources saying that Rai Bareli seat and Amethi both are going to stay within the Gandhi family. Told you, this is a decision which has to be taken by them only. But okay. Ultimate decision is taken by the people of that constituency. Okay, so no matter who they feel, the Congress Party is going to be defeated. That's what you're saying. Stay with us. We have IP Singh Ji also joining us on the phone line. IP Singh Ji, sources saying that Rahul Gandhi will be contesting from Amethi, lekin ye decision Wayanad mein chunav ke baad aayenge. Namaskar. Dekhiye, Shri Rahul Gandhi aur unke parivar ki ye constituency jis Amethi rivalry ki baat कर रही हैं आप, शायद मैंने भी अपने जीवन में जब से होश संभाला तब से ये गांधी परिवार की कॉन्स्टिट्यूएंसी रही है. हाँ, ये बीजेपी के लोग जरूर फैलाते रहे कि वो वायनाड से ही चुनाव लड़ेंगे, वो अमेठी से चुनाव नहीं लड़ेंगे, लेकिन इस बात की पुख्ता जानकारी है कि वो अमेठी से ही चुनाव लड़ेंगे. वहां की जनता इस बार उन्हें 3 से 4 लाख मतों से ज्यादा से जिताकर इस बार भेजने वाली है. और उत्तर प्रदेश में जो माहौल नजर आ रहा है वो 2004 जैसा माहौल नजर आ रहा है. देखिएगा कि जब परिणाम आएंगे तो उत्तर प्रदेश में एक तरफा विपक्ष के पक्ष में माहौल है और विपक्ष के पक्ष में ही जो है रिजल्ट आएंगे. और ये परिणाम जिस तरह से उत्तर प्रदेश के परिणाम 2004 में यूपीए की सरकार बनवाई थी उसी तरह से बीजेपी को उखाड़कर उत्तर प्रदेश फेंक देगा. और ये जो हमारा गठबंधन है उत्तर प्रदेश okay. का सबसे बड़ा गठबंधन विजयी होकर उभरेगा. ओके, आईपी सिंह जी बने रहिए हमारे साथ. दिनेश शर्मा जी भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं. दिनेश शर्मा जी, आईपी सिंह सेइंग कि 2004 में जैसा लहर था वैसा लहर दिख रहा है यूपी में एंड द बीजेपी इज गोइंग टू बी डिफीटेड. दिस आफ्टर सोर्सेज से दैट राहुल गांधी अमेठी से ही कंटेस्ट करेंगे. देखिए, मैं इतना ही किसी पे टिप्पणी नहीं करता. मैं इतना ही कहूंगा कि आज उत्तर प्रदेश में मोदी बयार है, जो मोदी मैजिक चल रहा है उनके विकास कार्यों के कारण, मुझको नहीं लगता कि एक भी सीट पे खाता विपक्ष का खुल पाएगा. और जहां तक आदरणीय राहुल जी की बात है, अगर उनको अमेठी से लड़ना ही था तो उनको पहले से मैदान में ठोक कर आना चाहिए था. लेकिन अब वो हाना हाना की स्थिति में इसीलिए है कि उनको अपनी जीत के प्रति आशंका है, इसीलिए वो अपनी घोषणा से बच रहे हैं. और ये तो बीजेपी तलाश कर रही कि वो लड़ेंगे तो अच्छा रहेगा. बीजेपी पूरे प्रदेश में ही एक भाजपा का वातावरण है. okay. अगर राइबल्स लड़ेंगे तो सोने में सुहागा है. बीजेपी मुकाबला करने के लिए क्या, बीजेपी से तो मुकाबला है ही नहीं किसी का. okay, मैं समझता हूँ कि पहले से बेहतर जो 14 और 2019 है उससे बेहतर परिणाम इस बार भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आने वाले हैं. ओके, ऑलराइट. आईपी सिंह एंड दिनेश शर्मा, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस.